दोस्तों, बंदर बंदर के पापा दीपावली के दिन पटाखे के दुकान पर पटाखे खरीदने गए। पैसे नहीं होने के कारण दुकानदार डांट कर भगा देता है। पिता अपने बेटे को चुप कराता, फिर बंदर के पापा बिल्डिंग पर जाते हैं। मजदूरी करने के लिए कड़ी धूप में मजदूरी कर रहे होते हैं। बेटे की याद आती है यहाँ। बेटा कूड़े से कुछ पेपर, कुछ पुराने पटाखे के खोखे और बारूद घर लाकर पटाखे बनाने लगता है। तभी पापा मजदूरी करके आ जाते हैं। बेटे को पटाखे के मार्केट ले जाते हैं। दोनों ने मिलकर खूब सारे पटाखे और फुलझड़ी मिठाइयाँ खरीद के घर ले आते हैं। बेटा बहुत खुश था फुलझड़ियाँ और पटाखे जलाने में। यह सब देख पिता बहुत खुश होता है। कमेंट में लिखो हैप्पी दिवाली पापा।